अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब के लिए पहला सवाल है, वो झील किस मुल्क में है जिसकी सतह का पानी शरबत की तरह मीठा है मगर सतह के 3 फुट नीचे का पानी कड़वा होता है। जवाब जर्मनी में है। सवाल नंबर 2, वो कौन सा परिंदा है जो अपने बच्चों को दूध पिलाता है? जवाब चमगादड़। सवाल नंबर 3, वो कौन सा मुल्क है जहाँ चिड़िया नहीं पाई जाती है? जवाब है चीन में। सवाल नंबर 4, वो कौन सा जानवर है जिससे शेर भी डरता है? जवाब है सीमिया शिकोनर। सवाल नंबर 5, वो कौन से जानवर हैं जो मुख्तलिफ रंगों में फ़र्क ही नहीं कर सकते? जवाब है गिद्ध और बंदर। सवाल नंबर 6, उस मकड़ी का नाम बताएं जो 30 साल तक जिंदा रह सकती है। जवाब ट्रेंटोला नामी मकड़ी। सवाल नंबर 7, इंसान के बाद दुनिया की ज़हीन तरीन मखलूक कौन सी है? जवाब मकड़ी, डॉल्फिन और चिमनीज़ी बंदर। सवाल नंबर 8, वो कौन सा जानवर है जिसके 2 दिमाग होते हैं? जवाब है बंदर के। सवाल नंबर 9, वो कौन सा मुल्क है जहाँ कोई दरिया नहीं है? जवाब है कुवैत। सवाल नंबर 10, चीन की सरहदें कितने मुल्कों से मिलती हैं? जवाब है 13 मुल्कों से। सवाल नंबर 11, केटू का दूसरा नाम क्या है?
जवाब माउंट गॉडविन ऑस्टिन। सवाल नंबर 12, उस रोशनी का नाम बताएं जो एक शहद की मक्खी तो देख सकती है मगर इंसान नहीं। जवाब है अल्ट्रावायलेट। सवाल नंबर 13, उस परिंदे का नाम बताएं जो उल्टा पीछे की तरफ भी उड़ सकता है। जवाब है हुमंग बर्ड। सवाल नंबर 14, शेर के बच्चों को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? जवाब कब। सवाल नंबर 15, मोर की मरगूब ग़िज़ा क्या है? जवाब है सांप। सवाल नंबर 16, उन परिंदों के नाम बताएं जिन्हें दुनिया में अमन का निशान कहा जाता है। जवाब है फाख्ता और कबूतर। सवाल नंबर 17, दुनिया में सबसे छोटे परिंदे का नाम क्या है? जवाब हुमंग बर्ड। सवाल नंबर 18, उस बंदर का नाम बताएं जिसकी जिसामत एक गिलहरी के बराबर है। जवाब है मार्मोसेट। सवाल नंबर 19, दुनिया के सबसे कदीमी कीड़े का नाम क्या है? जवाब है लाल बेग। सवाल नंबर 20, पालतू जानवर में सबसे ज़हीन जानवर कौन से हैं? जवाब है कुत्ता और घोड़ा।